بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم أما بعد وعن معقل بن يسار رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم العبادة في الحرج كهجرة إلي رواه مسلم. بڑی مختصر حدیث ہے اور اس حدیث میں ایک بہت بڑا اہم ہمارے لیے ایک سبق ہے, خوشخبری ہے اور ہمارے لیے ایک حوصلہ افزائی کی, ہمت افزائی کی بات ہے. حضرت معقل ابن یسار رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, العبادۃ فی الحرج, فتنوں کے زمانے میں, حالات کے زمانے میں دین پر چلنا, دین پر جمنا ایسا ہے جیسے کہ ہجرت الیہ, گویا اس شخص نے میری طرف ہجرت کی. کتنی بڑی خوشخبری دیکھیں, مسلم شریف کی روایت ہے, حالات فتنوں کا ماحول ہے, حالات ہیں اور ایسے وقت میں ایک آدمی دین پر جمع ہوا ہے, اعمال پر جمع ہوا ہے, نمازوں کا اہتمام, سنت کا اہتمام, تلاوت کا اہتمام, وہ جو ہے اس کا جو ثواب ہے ایسا ہے گویا وہ شخص میری طرف ہجرت کر کے آیا. یعنی غور کرنے کی بات ہے, اس میں ایک بات یہ بتائی جا رہی ہے کہ فتنوں کے زمانے میں دین پر چلنے میں جو مشقت پیش آتی ہے, جو مشکلات پیش آتے ہیں, دین پر جمنا, دین پر چلنا کہ جو مشکلات پیش آتے ہیں, مشقتیں پیش آتی ہیں, اس کی مثال, اس کی مماثلت اس دور سے ہے جس دور میں صحابہ کرام ابتدائی دور تھا. وہ دور کون سا تھا؟ حضرت عمار, حضرت یاسر, حضرت خدیجہ, حضرت سمیہ رضی اللہ عنہم, حضرت بلال, حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالی عنہم, ابتدائی دور میں کیسے حالات تھے, سمجھ رہے نا, کیسی ان کی زندگیاں تھیں, اسلام لانے پر کیسی کیسی مشقتیں وہ برداشت کرتے تھے, کیسے کیسے ان کو ستایا جاتا تھا, کیسی کیسی تکلیفیں دی جاتی تھیں, لیکن ان سب کے باوجود وہ ایمان پر, اسلام پر, دین پر جمے رہے. کوئی تکلیف, چاہے وہ کھانے سے اعتبار سے ہو, کپڑوں کے اعتبار سے ہو, عیش و آرام کے اعتبار سے ہو یا ٹارچر کے اعتبار سے ہو, کوئی چیز ابتدائی دور میں دیکھ لیں, ان لوگوں کو ایمان سے نہیں ہٹا سکی. ایک سب حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ, کتنے مالدار نوجوان تھے, کتنا ان کو ٹارچر کیا گیا. حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کتنا ان کو ستایا گیا. ان سب کے باوجود, یعنی جیسے وہ لوگ دین پر جمے, جیسے وہ لوگ اپنے آپ کو ایمان پر جمائے اور جم کر پھر وہ وہاں سے جب حالات, جب حکم آیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ بھئی ہجرت کر کے آؤ, تو پھر وہ ہجرت کر کے آ گئے. تو یہ اس حدیث کے اندر یہ بتا رہے, یہ جو دور گزر رہا ہے, یہ دور کیا ہے؟ یہ فتنوں کا دور ہے, ناگوار حالتوں کا دور ہے, آزمائشوں کا دور ہے, اختلافات کا دور ہے. ایسے دور میں اپنے آپ کو پوری طرح العبادت فی الحرج, عبادت پر اپنے آپ کو جمانا, اپنے آپ کو جمانا. اندر سے کوئی چیز ہونا, میں جموں گا تو کیا ملے گا, اگر میں جموں گا تو کیا ملے گا. جمنا, جمانا, جمنا بھی اور جمانا بھی. تو وہ صحابہ کیسے جمے, وہی ترتیب پر ہم بھی جم سکتے ہیں.
सहाबा कैसे जमे उन हालात में, उनके पास कुरान जो उतरता था वो ईमानियात की लाइन से कुरान उतरता था, उनका ईमान बनता था उसमें, जितना ईमान बनता था उसके एतबार से वो जमते थे। आज भी मेरे दोस्तों इस माहौल के अंदर जितना हमारा ईमान अंदर से पुख्ता और मजबूत होगा, इन हालात में इन माहौल में हम इबादतों पर जमेंगे, और जितना हमारा ईमान कमजोर होगा आदमी अपने दीन के एतबार से उतना ही हट जाएगा। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन हम वाकयात कितने हमारे सामने हैं, सहाबा वाली इस्तेकामत, सहाबा वाला जमाव, सहाबा का जो मिजाज था, अल्लाहु अकबर, एक सुन्नत छोड़ने के लिए तैयार नहीं थे, फर्ज तो दूर की बात, ऐसा अपने आप को जमाए, सुन्नत तो बहुत दूर की बात है, एक मुस्तहब नहीं छोड़ते थे। फितनों के जमाने में हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु जंगे जमल के मौके पर, जंगे सिफीन के मौके पर, हाँ, जब हालात बिल्कुल नागवार, तलवारें चल रही हैं, खून चल रहा है, तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने किसी से कहा, देखो ये जो तीन तस्बीह हैं, सुबहान अल्लाह 33 मरतबा, अल्हम्दुलिल्लाह 33 मरतबा, अल्लाह अकबर 34 मरतबा, ये हर नमाज के बाद पढ़ना, सोने से पहले पढ़ना, और फिर आपने सहाबा से, अपने शागिर्दों से कहा, ये अमल मैंने कभी नहीं छोड़ा, मैं हमेशा जब से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताए हैं उस वक्त से लेकर आज तक मैं कर रहा हूं, ये मुस्तहब है और इस पर अपने आप को जमाए। तो पूछने वालों में किसी शागिर्दों में से किसी ने पूछा, हजरत आप जंगे सिफीन में बहुत बिजी थे, आप लीड कर रहे थे, उस दिन भी पढ़े आप? तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, उस दिन भी मैंने पढ़ा। ये है सहाबा वाला जमना जमाना, कि एक मुस्तहब नहीं छूटा, एक सुन्नत नहीं छूटी, फराइज तो बहुत दूर की बात। तो दोस्तों ये चीज है, ये हदीस हमसे इस बात का तकाजा करती है, मुश्किलात जितने, देखिए ना, हिजरत, खुद हिजरत कितना बड़ा अमल है, हिजरत और कितने उस पे फजाइल है, उलाइक लहुम मग़फिरतुन व रिज़्क़ुन करीम, उलाइक लहुम मग़फिरतुन व अजरुन करीम, मग़फिरत है, इज्जत की रोजी है, हिजरत कितना बड़ा अमल। हदीस में फरमाया, इन्नल हिजरत यहदिमु मा काना क़बला, अल्लाह की निस्बत पर जब आदमी कदम उठाता है, अपनी जान और माल को छोड़ता है, उसके सारे गुनाह में अल्लाह ताला मिटा देते हैं। इन्नल हज्ज यहदिमु मा काना क़बला, इन्नल इस्लाम यहदिमु मा काना क़बला, इस्लाम लाने पर पिछले सारे गुनाह मिट गए, हज करने पर पिछले सारे गुनाह मिट गए, अल्लाह के रास्ते में हिजरत करने पर सारे गुनाह मिट गए। हिजरत खुद इतना बड़ा, और उसमें वो ये आम हिजरत नहीं है, कहिजरतिन इलैया फरमा रहे, ये हिजरत गोया उसने मेरी तरफ की, मक्के से मदीने की तरफ। हिजरत पर जो सवाब अल्लाह मुहाजिरीन को देते हैं, वो सवाब अल्लाह तबारक व ताला फितनों के जमाने में दीन पर जमने वालों को देते हैं। समझ रहे हैं? मकाम तो उनका है, मकाम अलग चीज है, मकाम तक कोई पहुंच ही नहीं सकता छोड़े, लेकिन सवाब की बात है यहां पर, फजीलत जो बताई जा रही है कितनी बड़ी। इसीलिए हजरत मौलाना अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाह अलैह जब गालिबन 1970 में जब अमेरिका आए तो उनके बयानात हुए, उसमें एक जुमला उन्होंने कहा, अमेरिका वालों से कहा कि मैं ये कहता, हजरत फरमा रहे, मैं कहता हूं कि अगर कोई यहां पर अमेरिका में मुसलमान अपने ईमान के साथ रहे और अपने ईमान को सलामती के साथ लेकर दुनिया से जाए और हशर के मैदान में उठे, उसका वो मकाम है, उसका मकाम दूसरे इलाके में रहने वाले मुसलमान से बढ़कर है। कब बोल रहे थे? 70 में, 50 साल पहले की बात। अब आज कितने हालात बिगड़े हैं, कितने माहौल कितना है, सोचे मस्जिद को आने के लिए कितनी रुकावटें हैं, नौजवानों के लिए, हमारे लिए दीन पर चलने के लिए कितनी रुकावटें हैं। इसीलिए जो है ना, ये सबसे बड़ी चीज, आदमी कहता है ना आजकल हालात नहीं है दीन पर चलने के, मैं सवाल करता हूं कि कौन से जमाने में हालात थे दीन पर चलने के? क्या हर नबी मुआफिक हालात में दुनिया में आए? हर नबी दुनिया में मुआफिक हालात में अल्लाह ने उनको भेजा? नहीं। सैयदना नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम कैसे 950 साल दावत दे रहे, फिर आखिर में अल्लाह की तरफ से जब पकड़ आई और फिर अल्लाह ने उनके बेटे को पकड़ा, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब दामत बरकातों में यह फरमाते,
एक वालिद जो है अपने बेटे को बताते रहे, समझाते रहे, समझाते रहे, वो दीन की बात समझा ही नहीं, सुना ही नहीं, आखिर में हजरत से कहने लगे, हजरत अब ये मानता नहीं, मैं इसको छोड़ दिया। ये तो ऐसा ही है जैसे नूह अलैहिस्सलाम का बेटा जो है माना नहीं, मैंने भी इसको छोड़ दिया। तो हजरत ने फरमाया, नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल समझाया, तुम तो 950 साल भी नहीं समझाया। यानी सोच रहे, मायूसी दीन में है ही नहीं। तो इसीलिए दोस्तों ये सबसे बड़ी बात यहां पे ये बताई जा रही है, जो सवाब उस जमाने के मुहाजिरीन को अल्लाह ताला दिए हैं, वो सवाब अल्लाह तबारक व ताला फितनों के जमाने में अपने आप को दीन पर चलने वालों के लिए, दीन पर जमाने वालों के लिए अल्लाह ताला अता फरमाते हैं। जितनी मुश्किलात बढ़ती हैं अजर बढ़ जाता है, जितनी मुश्किलात बढ़ी अजर बढ़ गया, कयामत के करीब इस उम्मत का सवाब बढ़ जाता है, पर सहाबा से 50 गुना बढ़कर, मिश्कात की रिवायत है, कितने 50 गुना सहाबा से बढ़कर, अजर में, मकाम में नहीं, क्यों भाई, कमजोरी के एतबार से, इतने कमजोर रहकर ये हालात में भी अपने आप को दीन पर जमाए हैं, अल्लाह इनको नवाज देंगे। इसीलिए दोस्तों ये बहुत, देखिए ना, जितनी रुकावटें, जितने हालात अल्लाह ताला की तरफ से आ जाए, क्योंकि माहौल से टक्कर ले रहा है इंसान, पूरा माहौल किस तरफ जा रहा है। अब ये आदमी जो है ना, उस माहौल के अगेंस्ट में नमाज पर आ रहा, कदम उठ रहा है उसका नमाज की तरफ, कदम उठ रहा है सुन्नत की तरफ, कदम उठ रहा है खावत औरतों का जो है हिजाब की तरफ, पर्दे की तरफ, पूरा माहौल किस तरफ, और ये हमारे ईमान वाली, ईमान वाले भाई और बहन वो जो है दीन की तरफ कदम उठा रहे। और इसमें बड़ी अजीब बात फरमाई, क्या है, वला यखाफून लौमत लाइम, ऐसे जमते हैं कि वो किसी मलामत करने वाले की मलामत की परवाह नहीं करते। ये ईमान वालों की सिफत है, मलामत समझते हैं ना, कमेंट्स पास करना, जब आदमी जरा सा सुन्नत पर चलने लगता है, भाई तेरा रिश्ता नहीं होगा, जरा बैलेंस रखो, ये क्या है, नमाज रोजा सब यही थी, जरा बैलेंस रखो, जरा सा कोई लड़की कोई खातून हिजाब शुरू कर दे, अरे ये क्या हो गया, कहां से रिश्ते आएंगे। ये जो कमेंट्स हैं ये अपनों की तरफ से, मलामत अपनों की तरफ से आती है। और यहां अल्लाह ताला दो बातें इरशाद फरमा रहे, दीन पर जब तुम चलोगे मलामत होगी, और वो मलामत तुम्हारे दिल को ठेस पहुंचेगी ना, तो एक काम ये करना, उसकी परवाह किए बगैर दीन पर जमे रहना, उसको सीरियस लेके दीन मत छोड़ना, उसको सीरियस लेके दीन मत छोड़ना। क्यों बोले, मलामत करने वाला मखलूक है और तुम्हारा मामला खालिक के साथ है, कोई कंपैरिजन ही नहीं है खालिक का मखलूक के साथ। एक हदीस सुना के बात खत्म करो, हजरत अबू जर रजी अल्लाह ताला अन्हु, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, एक मरतबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बात मुझे फरमाई, बात देखें कितनी इंपॉर्टेंट है, कितनी वैल्यू, कितनी वजनी, कितनी हैवी बात फरमाया। अबू जर 5 मरतबा मुझसे बैत ली, कितनी मरतबा, 1 मरतबा बैत खुद जो है ना बड़ी चीज है, 5 मरतबा आपने बैत ली, फिर 7 मरतबा मुझसे मीफाक अहद लिया, फिर 9 मरतबा मुझसे वह उशहिद कसम दिलवाई, 5, 7, 9 आगे की बात क्या है सुने, 5 मरतबा बैत ले रहे हैं, एक बात बोलने से पहले 7 मरतबा अहद ले रहे हैं, अग्रीमेंट कर रहे हैं, और 9 मरतबा क्या कर रहे हैं, कसम दिलवा रहे हैं, एक बात पे। वो क्या बात है, अबादर ला तखाफिल्लाही लौमत लाइम, दीन पर चलने के मामले में किसी कमेंट्स करने वाले की कमेंट्स की परवाह मत करना, नहीं करना, क्योंकि बाज़ मरतबा आदमी खुद जो है ना खुद से ही कमेंट कर लेता है, अरे मैं ऐसा करूंगा तो क्या होगा, ऐसा होगा तो क्या होगा, ये करूंगा तो क्या बोलेंगे, वो खुद ही मलामत। एक ये है कि अपने दोस्त अहबाब, अपने रिश्तेदार, अपने घर वाले, नहीं ये चीज नहीं है, ये जहन बनाया जा रहा है। देखिए मौलाना इब्राहिम साहब दामत बरकातुम बड़ी अजीब बात फरमाते हैं, जन्नत तक जितने रास्ते हैं सब नागवार हैं, और जहन्नम तक ले जाने वाले जितने रास्ते हैं ख्वाहिशात के, अगर यहां से जहन्नम जाना है सारे रास्ते ख्वाहिशात के हैं, यहां से जन्नत की तरफ जाना है सारे रास्ते क्या है, नामुवाफिक और नागवार है। फिर आगे एक बात फरमाई कि जब जन्नत वाले रास्ते पर जब तुम चलोगे, नागवारियां जरूर आएंगी, आजमाइशें जरूर आएंगी,
इम्तिहान जरूर आएंगे, लेकिन वो ऐसे बड़े नहीं होंगे कि जो तुम्हारे बस में ना हो, क्योंकि अल्लाह का वादा है ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह किसी बंदे पर ऐसी मशक्कत नहीं डालता जो उसके बस में ना हो। अल्लाह हमें इस पर अमल की तौफीक नसीब फरमाए। दोस्तों कितनी बेहतरीन हदीस देखें, यानी हम नीयत करें इंशाअल्लाह कि मुझे दीन पर जमना, अमल पर जमना, सुन्नत पर जमना, अपने आप को ना अपनी मलामत ना किसी बोलने वाले की क्या मलामत को बाज़ मरतब आप दूसरा मतलब ना समझे, यानी मिसाल के तौर पर कोई अगर आप मिसाल कोई काम कोई दीन का काम करे कोई दीन पर चले, आपको किसी ने कमेंट्स पास कर दिया, मैं किसी आई डोंट केयर, मैं किसी मलामत करने वाले की मलामत की परवाह नहीं करता, उसको एक दो सुना दे, ये मलामत नहीं कहते, ये मलामत नहीं है, आई डोंट केयर का मतलब नहीं। मिसाल बस मरता हुआ वालिद भी कुछ कमेंट्स दे देते, वालदा भी खामोश सुन लेना, भाई भी कुछ बोल देता है, दोस्त भी कुछ बोल देता है, खामोश मुस्कुरा के रहना, अपने दीन पर जमना, मुस्कुरा कर मलामत करने वाले के साथ उलझना नहीं। देखिए ना कितनी बड़ी बात अबू ज़र से फरमा रहे, अल्लाह तखाफिल्लाही लौमत लाइम, ये वाकई ये क्वालिटी जो है ना अल्लाह ताला खुद फरमा रहे कुरान पाक में, मन यर्तद्द मिनकुम अन दीनिही फसौफ यातिल्लाहु बिकौमिन युहिब्बुहुम अज़िल्लतिन अलल मुमिनीन अइज़्ज़तिन अलल काफिरीन युजाहिदून फी सबीलिल्लाह वला यखाफून लौमत लाइम। ये चार क्वालिटीज हैं, अल्लाह ताला फरमा रहे मैं ऐसे बंदों को लाऊंगा, हाँ ऐसे बंदे जो ये चार क्वालिटी, उसमें ये क्वालिटी क्या है, अल्लाह के दीन पर चलने में किसी मलामत किसी कोई भी कमेंट्स देख ले, इसलिए कमेंट्स देखना भी नहीं तवज्जो भी नहीं करना, ये सोचना कि जितने नागवार नामुवाफिक हालात होंगे उतना दीन पर चलने में अल्लाह ताला की तरफ से मुझे सवाब है। हदीस में है ना मन अहया सुन्नती इंदा फसादी उम्मती, मेरी उम्मत में जब माहौल बिगड़ जाए उस वक्त एक सुन्नत को जिंदा करना 100 शहीदों का सवाब, एक शहीद का खतरा जमीन पर गिरने से पहले अल्लाह मगफिरत कर देते, 100 शहीद जब माहौल बिगड़ा हुआ है पूरा माहौल खिलाफ है बिल्कुल, उस वक्त जो है ना एक सुन्नत कोई भी एक सुन्नत बिस्मिल्लाह बोल के खा रहे, बिस्मिल्लाह बोल के कुर्ता सीधे हाथ पे पहन रहे, मस्जिद से निकलते हुए दाया बाया पैर निकाल रहे, एक सुन्नत, क्योंकि पूरा माहौल गफलत का है, मस्जिद में कैसे आना कैसे जाना, बस आ रहे हैं जा रहे हैं आ रहे हैं जा रहे हैं, ऐसे मौके पर वो सीधा पैर रख के बिस्मिल्लाह बोल के आ रहा है, बिस्मिल्लाह बोल के, वो एक सुन्नत, इतने गफलत के माहौल में एक बंदा जब वो सुन्नत को जिंदा करता है ना अल्लाह ताला कहते हैं इसकी मैं कदर करता हूं 100 शहीदों का सवाब अल्लाह देता हूं। अल्लाह हमें इस पर अमल की तौफीक।